यो साइड स्विमिंग पूल ही है। 5-10 मिनट घंटे लेकिन वो होटल यहाँ तो दिखते वो दिखाए उसको दिखाए लोकेशन भी शानदार है। अरे 250 रोड है जयपुर एयरपोर्ट तक है दिन की सेल है पक्का तो शुरू हो गया। तीन गिलास तो आ गया दूसरा 3 तो और आ रहा और आ रहा मतलब दिक्कत बात मैंने टायर आधा बीजेगा इस स्कूटी को पायदान नहीं बीजेगा देख पूरा पायदान तक आगो पानी देखियो आगो पायदान